दोस्तों आपके फ़ोन में अगर आवाज़ नहीं आता है, फ़ोन सही से काम कर रहे हैं लेकिन फ़ोन में आवाज़ कम आता है आपका, या कोई फ़ोन आता है तो आवाज़ नहीं आ रहा है, फ़ोन आ रहा है लेकिन आवाज़ नहीं आ रहा है, आपके फ़ोन में कोई मूवी वगैरह देखते हो आवाज़ कम आ रहा है, तो इसका सॉल्यूशन मैं इस वीडियो में बताऊंगा। इसको मैं ठीक करके आपको मैं दिखाऊंगा। तो इसके लिए एक रिक्वेस्ट है, जो वीडियो देख रहे हो आपको इसी खुशी में वीडियो को लाइक कर देना है, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब करके इसके साथ जो बेल है ये ऑल बेल पे आपको दबा के रख देना है। इसके साथ साथ जो वीडियो देख रहे हो सिंपली कमेंट बॉक्स आएगा, तो इसी कमेंट बॉक्स में दोस्तों ऐड ए कमेंट में आपको यहाँ पे कमेंट कर देना है फ़ोन साउंड, उसके बाद आपको लिख देना होगा प्रॉब्लम, फ़ोन साउंड प्रॉब्लम सॉल्व्ड, ये एक दोस्तों कमेंट कर देना है। जैसे दोस्तों ये कमेंट कर दोगे फ़ोन साउंड प्रॉब्लम सॉल्व, तो कमेंट हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों आपको करना क्या होगा, जो भी आपका फ़ोन है फ़ोन का सेटिंग पे चले जाना है। फ़ोन का सेटिंग पे चले जाने के बाद बिल्कुल देखना एक सेटिंग मिलेगा। हर एंड्रॉयड फ़ोन का एक सेटिंग होता है जिसका नाम होगा साउंड एंड वाइब्रेशन। अगर आपका यहाँ पे साउंड एंड वाइब्रेशन का सेटिंग नहीं मिल रहा है तो डायरेक्टली ऊपर सर्च करो, मिल जाएगा। तो इसी साउंड एंड वाइब्रेशन में आपको क्लिक कर देना होगा। इसमें क्लिक कर देने के साथ साथ यहाँ पे देखना सबसे पहले ऑप्शन, जो यहाँ पे देखो आपका फ़ोन है ना, आपका फ़ोन में ये जो फ़ोन है, फ़ोन का बार, इसको बोलते हैं नोटिफिकेशन बार। अगर आपके फ़ोन के नोटिफिकेशन बार में इस तरह का चांद का ऑप्शन आ रहा है, जैसे कि ये मेरा नोटिफिकेशन बार में चांद का ऑप्शन आ रहा है, इसीलिए साउंड नहीं आ रहा था, तो आपको सबसे पहले करना क्या होगा, ये चांद का जो ऑप्शन है ना, इस चांद का ऑप्शन को हटाना है। और इस चांद का ऑप्शन को बोलते हैं DND। इसका मतलब कि डो नॉट डिस्टर्ब। जैसे कि ये देखो DND ये ऑन है, तो इसी डो नॉट डिस्टर्ब को क्लिक करके ये जो डो नॉट डिस्टर्ब है, ये जो चांद का ऑप्शन है ये गायब हो जाएगा। तो पहले इसको ऑफ़ कर देना होगा। जैसे ही ऑफ़ कर दिया देखो ये चांद का ऑप्शन गायब हो गया। तो इसका मतलब है अभी आपका फ़ोन साउंड आने लगेगा, लेकिन तब भी नहीं आएगा। सबसे पहले यहाँ पे एडजस्ट वॉल्यूम में आपको मीडिया का वॉल्यूम जो है यहाँ पे ये बिल्कुल ऑफ था, तो इसको ऑन कर सकते हो पूरा आपके हिसाब से। और रिंगटोन भी आप कितना लगाना चाहते हो इस तरफ से लगा सकते हो, ठीक है। और अलार्म को भी इतना सेट कर सकते हो, बस आपके हिसाब से ये कर देना है। और अगर आपके फ़ोन में साइलेंट मोड ऑन होगा तो ये रिंगटोन ऑफ होगा, जिसकी वजह से फ़ोन आता है लेकिन साउंड नहीं होता है। तो आपको ये साइलेंट मोड को हटा के रखना है, ठीक है। और ये सब कर देने के बाद फिर बैक आ जाना है, ऊपर से क्लिक करना है। ऊपर से क्लिक करोगे तो यहाँ पे देखना इस तरह का रहेगा, तो आपको साइड पे इसमें और एक बार क्लिक करना है इस तरह से। जैसे इसमें क्लिक करोगे तो यहाँ पे ये चांद का ऑप्शन यहाँ पे मिलता है। अगर किसी ने आपका फ़ोन का साउंड का ऑप्शन ऑन कर दिया, आपके बच्चे भी मोबाइल लेते हैं या कोई मोबाइल लेते हैं, तो ये जो चांद का ऑप्शन है इसको आपको हटाना है, तभी जाके फ़ोन में साउंड आएगा। तो इसी चांद का ऑप्शन को ऑफ़ कर देना है। ऑफ़ कर दोगे तो आपका फ़ोन बिल्कुल नॉर्मल हो जाएगा। और यहाँ पे होता है म्यूट। अगर आप कोई भी आपका फ़ोन बच्चे लेते हैं, म्यूट कर देते हैं, तो उसके बाद भी कभी कभी फ़ोन आता है साउंड नहीं होता है, तो इसको भी आपको ये म्यूट को हटा लेना है। म्यूट को हटा के साइलेंट मोड ऑफ हो जाएगा, ठीक है। यही वो सिंपल सा सेटिंग है, लेकिन बहुत लोग इसी सेटिंग से कंफ्यूज हो जाता है। तो आई होप दोस्तों, मैं आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर देना, और हो सके तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे दोस्तों आपसे अगले दिन अगले वीडियो में। जय हिंद।